आज का दिन शुरू होता है ललमटिया कोलवड़ी से। झारखंड का फेमस ही है कोलवड़ी। तो जोहार में दादा सभी को। बहुत ही अच्छा यहाँ का नज़ारा भी है। जितना हाईवा का ड्राइवर है नीचे से देख सकते हैं, निकाल के बहुत जने ऊपर करते हैं। उसके बाद हम सब ड्राइवर जितने हैं डाला बॉडी का सब हमें पहुँचाने का काम करते हैं। किन्हीं के घर तक पहुँचता है, किन्हीं का भट्ठा तक भी पहुँचता है, किन्हीं का प्लांट तक भी पहुँचता है, पार्टी तक भी पहुँचता है। बहुत ही अच्छा लगता है यहाँ का नज़ारा भी। तो कैसा लगा मेरा ब्लॉग? लाइक एंड शेयर कमेंट जरूर करिए। थैंक यू, लव यू। आज के हमारे गाड़ी मौत खाई ब्रेकअप करছে। আমি তো বললাম কি এখানে कोई सुविधा নাই।